Hello dear students, this is lecture 3 for class 11th. In the previous two lectures, we have discussed about the various attempts made by different scientists for the classification of elements. In today's lecture, we will talk about electronic configuration of elements and periodic table. This lecture is going to be the most important one because electronic configuration is the base for the chemistry and you will require it at every step of chemistry. So you need to be more attentive during this lecture and you need to practice it many times at home as well. So let's start. In the class 9th, we have discussed about electronic configuration. Let me remind you what electronic configuration stands for. Electronic configuration simply means distribution of electrons. In modern periodic table, we have elements having atomic number 1 or having number of electron as 1 to the elements which is having electrons more than 1. We need to find it out how these electrons are arranged in that structure of that atom. In class 9th, we have discussed, we have come to know, we have learned about the Bohr's concept. In class 9th, according to Bohr's model of atom, we have come to know that electrons revolve around the nucleus in certain discrete orbits. Orbits, but orbits stands for, orbit means this is the path in which electron revolve around the nucleus, right? And Bohr gave these orbits, these paths as some notations as K, L, M and N and so on. For the first orbit, the notation was K, for second, notation was L, for third, notation was M and so on. Bohr also gave us a formula by which we can find it out how many electrons are present in a particular orbit or how many electrons can be accommodated in a particular orbit. For that, he gave the formula 2n square, where n is the orbit number. Suppose we are having first orbit, so n will be 1. 2 multiply 1 whole square, your answer will be 2. It means in the K shell, you can give, you can fill 2 electrons only. For L, which is second shell, put the value of N equal to 2, you will have 2 multiply 2 ka square, means 2 multiply 4, means 8. In the second orbit, there may be maximum 8 electrons. Similarly, by putting the value n is equal to 3, n is equal to 4, we can calculate the number of electrons that can be filled in m and n orbit as well. But Bohr's model was not the ultimate one. Different experiments showed that we need to improve the structure of atom. On the basis of that, various attempts, various experiments were performed and there was so many change in our knowledge of structure of atom. In today's lecture, we will not talk about all these attempts made by different scientists. We will discuss these attempts in chapter number 2, whose name is Structure of Atom. But from that chapter, we come to some conclusions. We need to find out a very basic point here is Bohr gave us the idea of number of electrons. I repeat, Bohr gave the idea of number of electrons, maximum electrons that can be accommodated in a particular orbit. But are all the electrons available in a particular orbit are same? Means are they present at same place, same direction, same
same rotation as well? Answer was no. Bohr did not give us any idea about that. In the modern concept, we have that idea, right? In this concept, we will find it out how in any orbit electrons are arranged, right? Like for example, in the M shell, according to Bohr, for M, the value for N is equal to 3. So the maximum electron that can be accommodated is 18. But 18, how these 18 electrons are arranged, in which direction, how many electrons are available, this is given by modern concept. Before we come to the modern concept, we need to understand some points. For that, we are having an imaginary example, right? Like we have here, DAV Police Public School, Panipat, Residential Colony, or we can have simply DAV Police Public School. हम अपने स्कूल के मॉडल से ही बहुत सारी चीजों को रिलेट करने वाले हैं, राइट? इन डीएवी पुलिस पब्लिक स्कूल एक्चुअली वी हैव फोर विंग्स, चार अलग अलग विंग है स्कूल के पास. जैसे फर्स्ट विंग इज को स्कॉलास्टिक विंग, ठीक है. सेकंड विंग इज प्री प्राइमरी विंग. द थर्ड विंग वी हैव इज जूनियर विंग एंड फोर्थ विंग वी हैव इज सीनियर विंग. DAV Police Public School is a single institute, but it has four different wings, or I can say it has four different block. अब जैसे स्कूल ने नाम रखा हुआ है को स्कॉलास्टिक, प्री प्राइमरी, जूनियर विंग, सीनियर विंग, ऐसे ही मैं इस रेजिडेंशियल कॉलोनी को एक इमेजिनरी नाम दे रहा हूँ, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक, डी ब्लॉक एंड एफ ब्लॉक. When I am using S block, P block, D block and F block, some of you may find it out, we have used these notations earlier also. Modern periodic table is divided into four blocks. ठीक है? One is S block, P block, D block and F block. Is there any relation of these blocks which we used in modern periodic table and we are using here? Is there any relation? Answer is yes. What is that relation? We will come to that later on. Right? Now, coming back to our example, we have the example DAV Police Public School, Panipat. It has four wings. Co-scholastic hai, pre-primary hai, junior hai aur senior hai. Ab har ek wing mein kuch rooms hai, right? Number of flat ya fir number of rooms in a block. स्कॉलास्टिक में भी है, प्री प्राइमरी में भी है, जूनियर में भी है, सीनियर में भी है. इन माय एग्जांपल आई एम कंसीडरिंग कि स्कॉलास्टिक या फिर एस ब्लॉक के अंदर कितने रूम है, वन रूम है. पी ब्लॉक या प्री प्राइमरी विंग के अंदर कितने रूम्स हैं, थ्री रूम्स हैं. डी ब्लॉक के अंदर ऐसे ही पांच रूम है और एफ ब्लॉक के अंदर ऐसे ही सेवन रूम है. अब मैक्सिमम पीपल दैट कैन लिव इन वन रूम और फ्लैट, That is two, ठीक है. अब क्योंकि co-scholastic या S block के अंदर सिर्फ एक रूम है, तो वहां पर कितने आदमी रह सकते हैं, दो आदमी रह सकते हैं. और we can consider कि हम उसमें कितने बच्चे maximum बिठा सकते हैं, that is two. P block के अंदर because there are three rooms और एक रूम में दो आदमी बैठ सकते हैं, दो बच्चे बैठ सकते हैं, it means P block के अंदर हम छह बच्चों को बिठा सकते हैं. ऐसे ही डी ब्लॉक के अंदर जो बच्चे आ सकते हैं मैक्सिमम, दैट इज 10. और ऐसे ही एफ ब्लॉक के अंदर जो मैक्सिमम बच्चे अकोमोडेट हम लोग करवा सकते हैं, दैट इज 14. अब हाउ वी विल रिलेट दिस इंफॉर्मेशन विद द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लेट्स कम टू दैट पॉइंट. जैसे डीएवी पुलिस पब्लिक स्कूल हमने एक जगह फिक्स की है, ऐसे ही नेल बोहर गिव अस अ टर्म ऑर्बिट और शेल, ठीक है. इन अ फिक्स ऑर्बिट, जैसे डीएवी पुलिस पब्लिक स्कूल जगह फिक्स करी है, ऐसे ही मैंने एक ऑर्बिट फिक्स कर लिया, ठीक है. अब उस पर्टिकुलर ऑर्बिट में या उस पर्टिकुलर शेल में वी फर्दर हैव सम सबशेल्स, ठीक है. एंड द नेम फॉर दीज सबशेल्स आर
S subshell, P subshell, D subshell and F subshell. जैसे like in our example, हर एक ब्लॉक में कुछ रूम थे, ऐसे ही हर एक सबशेल में भी कुछ रूम होते हैं जहां इलेक्ट्रॉन्स अकोमोडेट होते हैं. उस रूम का नाम होता है ऑर्बिटल, ORBITAL. अब ऑर्बिटल और ऑर्बिट मिलती जुलती टर्म्स हैं, हमें समझना पड़ेगा. वी विल हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन ऑर्बिट एंड ऑर्बिटल्स, राइट. ऑर्बिट इज द पाथ इन विच इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व अराउंड द न्यूक्लियस, ऑर्बिटल. अब इलेक्ट्रॉन जो है वो बड़ी छोटी सी चीज है, इट इज नॉट पॉसिबल कि हम उसको पीछे से एक थ्रेड बांध ले और जहां जहां वो घूमे वहां पर वो थ्रेड की हेल्प से हमें पता चल जाए कि कौन सा रास्ता है. नो, इलेक्ट्रॉन इज सच अ स्मॉल क्वांटिटी दैट वी आर नॉट एबल टू सी इट फ्रॉम द माइक्रोस्कोप एज वेल, लेकिन वी कैन फील द प्रेजेंस ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन अ पर्टिकुलर स्पेस. ठीक है, अब उस पर्टिकुलर स्पेस को हम लोग क्या कह रहे हैं, ऑर्बिटल. स्पेस मींस डायरेक्शन, कि पहले इस डायरेक्शन में मिला था, फिर इस डायरेक्शन में मिला था, फिर इस डायरेक्शन में मिला था. ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं ऑर्बिटल. मींस ऑर्बिट जहां रास्ता है, ऑर्बिटल इज थ्री डायमेंशनल स्पेस अराउंड द न्यूक्लियस वेयर द प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग द इलेक्ट्रॉन इज मैक्सिमम. ठीक है, अब ऐसी ऐसी एस में कितनी डायरेक्शन है, एक है, पी में कितनी डायरेक्शन है, थ्री है, डी में कितनी डायरेक्शन है, फाइव है, और सेवन में कितनी डायरेक्शन, एफ में कितनी डायरेक्शन है, सेवन है. नाउ सम ऑफ यू मे कंफ्यूज दैट वी हैव ओनली फोर डायरेक्शन, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो एफ के अंदर सेवन कहाँ से आ गई या डी के अंदर फाइव कहाँ से आ गई, बट यू आर लुकिंग एट ईस्ट वेस्ट ओनली. लेकिन ईस्ट और वेस्ट के बीच में भी एक स्पेस होता है. ठीक है, ऐसे ही वेस्ट और नॉर्थ के बीच में भी एक स्पेस होता है. तो सिमिलर वे ये 1, 3, 5, 7 क्या आई है, डायरेक्शन आई है जहां इलेक्ट्रॉन के मिलने के चांसेस होते हैं. ठीक है, तो एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में, जैसे कि नेल बोहर का हम ले लेते हैं थर्ड ऑर्बिट. ठीक है, थर्ड ऑर्बिट में कितनी डायरेक्शंस है जहां इलेक्ट्रॉन मिल सकते हैं, उनको हम लोग क्या कहेंगे, ऑर्बिटल्स. अब एक ऑर्बिटल, अब पीछे हमने क्या वर्ड यूज किया था, रूम, हमारे एग्जाम्पल में रूम या फिर फ्लैट. तो यहाँ पर हम रूम की जगह क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, ऑर्बिटल. मीन्स के जैसे एक रूम के अंदर दो इलेक्ट्रॉन, दो बच्चे बैठते थे, ऐसे ही एक ऑर्बिटल में वी कैन अकोमोडेट ओनली मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स. ऑन द बेसिस ऑफ दैट, एस के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, दो, पी के अंदर 6, डी के अंदर 10, एफ के अंदर 14. ठीक है, तो यहाँ पर नेल बोहर ने जहां बात खत्म कर दी थी ऑर्बिट पे या फिर शेल पर, अब हम कहां पर पहुंच गए हैं, हम शेल से फर्दर सबशेल और सबशेल में भी पर्टिकुलर डायरेक्शन मींस ऑर्बिटल्स में पहुंच गए हैं. अब हम ऑर्बिट के साथ साथ ऑर्बिटल की भी बात करेंगे. ठीक है, वी आर कमिंग टू द नेक्स्ट. वी हैव सर्टेन रूल्स फॉर राइटिंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. इसको भी हम फिर से एक एग्जांपल से समझते हैं. ठीक है, मान लेते हैं हमारे पास एक बहुत बड़ी सी बिल्डिंग है जिसके अंदर 20-25 फ्लोर बने हुए हैं. ठीक है, अब लेकिन इस बिल्डिंग में देयर इज नो एनी लिफ्ट, यू कैन गो टू द एनी फ्लोर बट बाय यूजिंग ओनली एंड ओनली स्टेयर्स. ठीक है, अब आपको मैं दो ऑप्शन देता हूँ. फर्स्ट ऑप्शन इज यू आर सपोज टू गो टू फ्लोर नंबर 10, और सेकंड ऑप्शन इज यू आर सपोज टू गो टू रूम फ्लोर नंबर 2. ठीक है, अब फ्लोर 10 तक पहुंचने में हमें बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए, लेकिन सेकंड फ्लोर पर पहुंचने में इन कंपैरिजन टू द प्रीवियस वन यहाँ पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट कम होती है. इसलिए अगर हमें कोशिश अगर हमें कोई ऑप्शन दे, देन व्हाट वी विल प्रेफर टू गो टू द सेकंड फ्लोर, नॉट ऑन द 10th फ्लोर, क्योंकि 10th फ्लोर पे जाने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी लगेगी. अब इसी बात को केमिस्ट्री में लेके आता है. केमिस्ट्री में एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, मिनिमम एनर्जी मैक्सिमम स्टेबिलिटी. अब सेकंड फ्लोर पर क्योंकि एनर्जी मुझे कम देनी है, तो वहां पर मैं सबसे ज्यादा खुश रहूंगा, मींस आई विल बी मोर स्टेबल. ठीक है, 10th फ्लोर तक पहुंचने के लिए मुझे बहुत ज्यादा एनर्जी लगेगी, इट मींस आई विल बी हाईली अनस्टेबल एट 10th फ्लोर, राइट.
तो ऐसे ही इलेक्ट्रॉन्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स ऑल्सो ट्राई टू ऑक्यूपाई द ऑर्बिटल्स ऑफ लो एनर्जी। अब इलेक्ट्रॉन कहाँ है? ऑर्बिट में, यू आर करेक्ट, ऑर्बिट में होता है, लेकिन वो किसका कॉन्सेप्ट है? बोहर का। अब ऑर्बिट में भी पर्टिकुलर डायरेक्शन, उस डायरेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं? ऑर्बिटल। तो इलेक्ट्रॉन अब मेरे लिए कहाँ अवेलेबल है? ऑर्बिटल में। तो इलेक्ट्रॉन्स विल ट्राई टू ऑक्यूपाई द ऑर्बिटल्स ऑफ लो एनर्जी, ठीक है? दिस इज माय फर्स्ट रूल। सेकंड रूल फॉर राइटिंग द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज, कि इसी फ्लोर में फिर से हम समझते हैं कि कंपनी ने एक बिल्डिंग बनाई है, उसमें बहुत सारे फ्लोर्स हैं। अब कंपनी क्या करती है? अब क्योंकि हम प्रेफर करेंगे स्टेयर्स ही यूज होनी है, तो हम प्रेफर करेंगे कि भाई हर रोज बाहर बार बार 10th फ्लोर तक जाना बहुत एनर्जी कंज्यूमिंग होगा। तो अगर मुझे फ्लैट खरीदना है ऐसे बिल्डिंग में, तो आई विल प्रेफर कि मैं या तो ग्राउंड फ्लोर रहूं, या फिर फर्स्ट फ्लोर रहूं, या फिर सेकंड फ्लोर रहूं। मतलब फर्स्ट, सबसे पहली चॉइस क्या है? ग्राउंड फ्लोर की। अगर ग्राउंड फ्लोर पे अवेलेबल नहीं है, स्पेस नहीं है, देन आई विल गो टू फर्स्ट फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर पे भी स्पेस नहीं है, देन आई विल गो टू सेकंड फ्लोर, एंड सो ऑन। अब फर्स्ट फ्लोर पर भी जब तक सारे रूम्स भर नहीं जाएंगे, तब तक कंपनी या कोई बंदा जो है फर्स्ट फ्लोर के लिए प्रेफर नहीं करेगा। अगर ग्राउंड फ्लोर पर रूम अवेलेबल है, देन एवरीबॉडी विल प्रेफर ग्राउंड फ्लोर, नॉट द फर्स्ट फ्लोर, ठीक है? सो मूविंग ऑन, ऑन द बेसिस ऑफ दिस रूल, इन द प्रीवियस स्लाइड वी सेड कि इलेक्ट्रॉन ट्राई टू ऑक्यूपाई द ऑर्बिटल ऑफ लो एनर्जी। पहला दिमाग में क्वेश्चन कि ऑर्बिट तो हमें पता है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है। ऑर्बिटल्स में किसकी एनर्जी कम है, किसकी एनर्जी ज्यादा है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए एक बड़ा सिंपल सा हमारे पास डायग्राम है। यहाँ पर इस डायग्राम में यू विल सी द बॉल्स ऑफ डिफरेंट कलर्स। यू हैव सम येलो, यू हैव सम ब्लू, यू हैव सम ग्रीन बॉल्स लाइक दिस। अब ये जो बॉल्स हैं, इसमें ध्यान दें आप, एस मिलेगा आपको, पी मिलेगा, डी मिलेगा, एफ मिलेगा, यानी कि एस पी डी एफ क्या डिनोट कर रहा है? ऑर्बिटल। बट इसमें नंबरिंग भी लिखी हुई है, जैसे 1s, 2s, 3s, 3d, 4s, 4f, 5d, 6p, 7s। तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4 क्या इंडिकेट करता है? एस पी डी एफ तो मुझे पता है कि ऑर्बिटल है, ये 1, 2, 3, 4 क्या है? ये 1, 2, 3, 4 है ऑर्बिट का नंबर। जैसे बोहर ने हमें कहा था फर्स्ट ऑर्बिट मतलब के, तो यहाँ हम के नहीं यूज करें, हम नंबर 1 ही यूज करें, 1s, यानी कि फर्स्ट ऑर्बिट, और फर्स्ट ऑर्बिट का एस ऑर्बिटल, ठीक है? अगर मान लो मुझे मिल जाए 4d, 4 क्या इंडिकेट करेगा? फोर्थ ऑर्बिट, यानी कि के, एल, एम और एन। मतलब यहाँ किसकी बात हो रही है? एन की, नेल बोहर के हिसाब से एन की बात करेंगे, तो वैल्यू क्या आ जाएगी? 4, और डी क्या है? ऑर्बिटल। 6p मतलब कि सिक्स्थ ऑर्बिट, और पी क्या है? ऑर्बिटल। मतलब किसी पर्टिकुलर ऑर्बिट में कितने ऑर्बिटल हैं, ये अब हमें कहां से पता चलेगा? इस डायग्राम से पता चलेगा, ठीक है? कमिंग टू, अब इसके हिसाब से यूज कैसे करना है इस डायग्राम को? यू आर ऑलवेज, यू विल ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम 1s। सपोज यू आर स्टैंडिंग एट 1s, तो 1s से आप एरो की डायरेक्शन में निकल जाएं। देखिए जैसे जैसे रास्ता है वैसे वैसे चलना है। मतलब 1s, 1s के बाद क्या आएगा? 2s, 2s के बाद क्या आएगा? 2p, 2p के बाद क्या आएगा? 3s, 3s के बाद 3p, 3p से आ गया 4s, 4s से घूम के पीछे जाओ तो क्या मिलेगा? 3d, 4p और 5s। इट मींस दैट द लोवेस्ट ऑर्बिटल, लोवेस्ट एनर्जी ऑर्बिटल इज 1s, देन 2s इज ऑफ हायर एनर्जी, 2p इज मोर हायर एनर्जी, 3s इज मोर हायर एनर्जी। मीन्स जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे एन की वैल्यू बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे ऑर्बिट की एनर्जी भी बढ़ती जाएगी। इट मीन्स इलेक्ट्रॉन हमेशा कहाँ से भरना शुरू करना है? 1s से। s के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? दो। जैसे ही s के अंदर मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, जब ये पूरा फुलफिल हो जाएगा, देन ओनली आई विल मूव टू द नेक्स्ट हायर एनर्जी ऑर्बिटल, ठीक है? जब तक ये फुलफिल नहीं होगा, आई विल नॉट मूव नेक्स्ट, राइट? मूविंग ऑन, द क्वेश्चन विच कम्स टू आवर माइंड हियर, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन
the terms which we are using here, S block, P block, P block, and F block, with the terms which we used in the modern periodic table. The answer to that is, actually, it is the electronic configuration which decides which element will be the part of which block in the modern periodic table. Where it will be placed is decided by its electronic configuration. If the last electron in any particular element enters into the S subshell, then it will be the part of S block. Like in the next slide, you will come to know about the electronic configuration of sodium. The electronic configuration of sodium will be 1s2, 2s2, 2p6, and 3s1. Because the last electron is going to the S3s, that's why it will be the part of S block. Similar way, atomic number 28 we will have there. Atomic number 28, the electronic configuration will indicate that the last electron is going to the D subshell, that's why it will be the part of D block. So I can say, or we can say, it is the electronic configuration which decides that where any element will be placed in the modern periodic table. If the last electron goes in S subshell, it will be the part of S block. If the last electron enters into the P subshell, it will be the part of P block. Similar way, if the last electron enters into the D subshell, it will be the part of D block. So the terms which we are using here, SPDF, in the modern periodic table is actually the orbital in which the last electron is entering, right? So let's start the example of sodium for the electronic configuration. How do we write the electronic configuration? We have here some examples of electronic configuration. Jaise ki, the first example I am having of sodium. Atomic number is 11. Total electron available is 11. ठीक है, नील बोहर के टर्म्स में सोचते हैं हम अगर इसको, तो नील बोहर ने कहा था K में दो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, L में 8 इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, M में एक इलेक्ट्रॉन आएगा. तो अगर क्लास 9th का बच्चा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखता है, वो लिखेगा 2, 8 एंड 1, 2, 8, 1. But now we are in class 11th. We have come to know about the concept of orbitals. So we will have to convert Bohr electronic configuration in the terms of orbitals. Okay, then start from the 1s. Okay, 1s, I repeat, 1 indicate first orbit. S matlab 1s mein s kya indicate kar raha hai, s indicate karta orbital. S ke andar kitne electrons, yaad karo, 2 electrons. So 1s ke andar maine kitne electron dal diye, 2. 11 में से 2 इलेक्ट्रॉन हो गए, बच गए कितने, 9. अब भी 9 इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं, तो देन आई विल मूव टू नेक्स्ट हायर पॉसिबल एनर्जी. 1s के बाद घूम के आए, क्या आएगा, 2s. 2 मींस सेकंड ऑर्बिट. s मतलब s के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, दे देते हैं इसको भी 2, s को भी 2 इलेक्ट्रॉन्स. तो कॉन्फिगरेशन क्या हो गया, 1s2 2s2. अब कितने इलेक्ट्रॉन भर दिए, 4. बचे कितने हैं, 7. स्टिल यू हैव 7 टू गो, मींस मूव ऑन टू द नेक्स्ट. नेक्स्ट आई एम हैविंग 2p. P maximum can accommodate 6 electrons. I'm having 7. So, isko 6 de dete hain. Ab bhi ek electron bach gaya. Then I will move to 3s. 3s means third orbit. Lekin s ke andar kitne electron aate hain? 2. Hai mere paas kitna? 1. To isme kitna electron dal denge hum? 1. Now, electronic configuration of sodium becomes 1s2, 2s2, 2p6 and 3s1. Theek hai? Fir se try karte hain. Atomic number 28. Before we move to atomic number 28, let's take care, let's point out one more point here. 1s2, 2s2, 2p6. 2s2, yahan par second orbit. 2s mein 2 indicate kya aata hai? Second orbit. 2p, 2p mein bhi 2 ka indicate karta hai second orbit. Yani ki second orbit mein there are 2 subshells. One is 2s, another is 2p. Theek hai? Moving on to the next, we have atomic number 28, electronic configuration for 28, atomic, because atomic number is 28, so the maximum electron, so the electron available
is 28 electrons. We are supposed to arrange these 28 electrons on the basis of this configuration. Then start again from the 1s. 1s ke andar 2 electron diye, bach gaye kitne 26. Move on to 2s. 2s ke andar fir se 2 electron aa jayenge. Move kitne pe jaate hain 24. चलिए आगे चलते हैं. 2s से घूम के अगर हम आते हैं, देन आई विल कम टू द 2p. 2p p में कितने आ सकते हैं? 6 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं. p में 6 इलेक्ट्रॉन, 10 इलेक्ट्रॉन भर दिए. स्टिल 18 टू गो. मूव ऑन टू द नेक्स्ट. 2p के बाद क्या आ रहा है? 3s. s में फिर से कितने इलेक्ट्रॉन्स? 2. कितने बच गए? 16. 3s के बाद देखें घूम के हम कहां आ गए? 3p. p के अंदर फिर से कितने? 6. स्टिल कितने इलेक्ट्रॉन्स बचे हुए हैं? 10 इलेक्ट्रॉन. 3p के बाद घूम के आगे चलते हैं 4s. 4s में कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे? 2. अब भी कितने इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं? 8. 4s के बाद देखें क्या आता है? 3d. 3d d के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? 10. लेकिन मेरे पास कितने हैं? 8. सो यहां d के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे? 8 इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे. सो एलिमेंट ऑफ एटॉमिक नंबर 28, इट्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन विल बी 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 एंड 3d8. ऐसे ही एटॉमिक नंबर 35 अगर मुझे जानना होता तो d के अंदर कितने हमें फिल करने पड़ते? 10. अब d के अंदर 10 फिल करने के बाद भी कितने इलेक्ट्रॉन बच जाते? 5. तो 5 के लिए हमें कहां आना पड़ता? 4p. p के अंदर मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, लेकिन मेरे पास कितने अवेलेबल है? 5. तो यहां पर कॉन्फिगरेशन क्या आ जाएगा? 4p5. यहां पर भी ध्यान दो, जैसे अगर मैं नील बोहर का कॉन्फिगरेशन लिखता 28 के लिए, तो वो कैसे आता? 2 8 18 एंड सॉरी 2 8 एंड 18, राइट? 2 8 एंड 18. तो यहां पर भी हम सेम कंडीशन लगाते हैं, जो सेकंड शेल के अंदर 8 इलेक्ट्रॉन्स आए हैं वो कैसे आते? वो आते देखें, वो आते हमारे पास के उस 8 इलेक्ट्रॉन्स में से 2 इलेक्ट्रॉन अवेलेबल हैं 2s में और 6 इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल है कहां? 2p के अंदर. ठीक है, मतलब सेकंड ऑर्बिट में देयर आर टू सबशेल्स, वन इज 2s, अनदर इज 2p. ऐसे ही थर्ड ऑर्बिट में देयर विल बी 3 सबशेल्स, 3s, 3p, 3d. फोर्थ सबशेल में देयर विल बी, फोर्थ ऑर्बिट में देयर विल बी 4 सबशेल्स अवेलेबल, 4s, 4p, 4d एंड 4f. ठीक है, तो इट्स क्वाइट इंपॉर्टेंट टॉपिक, सो यू गाइस नीड टू वर्क वेरी हार्ड ऑन दिस टॉपिक बिकॉज इट विल फॉर्म बेस फॉर योर फर्दर केमिस्ट्री. एंड लेट मी टेल यू, इफ यू नो द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, 70 to 80% ऑफ दिस चैप्टर इज गोइंग टू बी इजी फॉर यू. इवन सम ऑफ द चैप्टर्स आर बेस्ड ऑन only and only on the basis of electronic configuration, because it is the electronic configuration which decide the properties of the elements. S block, P block, D block and F block, all these blocks have are in the form of chapter in our syllabus, so we need to do that chapters, and for that chapter your base of electronic configuration must be very strong. That's why you need to work very, very hard on this topic. So practice at home.